ये इसी को इंडोर पे साउंड कर रहा था, तो मैं इसको ओपन करके चला दिया। देखता हूँ अभी साउंड आता है कि नहीं। अंदर से साउंड आ रहा था, एयर के साथ साथ साउंड भी आ रहा था। तो ट्राई कर रहा हूँ कि अभी इसको खोल के ओपनली चला रहा हूँ। अब देखेंगे कि कब तक साउंड आता है, उसके बाद इसको हम लगा देंगे। अभी तक साउंड आया नहीं है, मैं आधा घंटा चलाया।